अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। तो आप देख सकते हैं ये आज हमारा चूल्हा 24 दिन का मुकम्मल हो गया है और 24 दिन के साथ डेली की अपडेट की है। हमने डेली बेसिक पे हमने जो लाइट ऑफ़ करते हैं वो अभी लाइट ऑन कर रहा हूँ। और लाइट ऑन करने के बाद आप देख सकते हैं चूल्हा किस तरह से 1 घंटा रेस्ट के बाद एक्टिव होकर फीडिंग पे आता है, पानी पे आता है। तो आप सब दोस्तों की गुजारिश है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।